हलो फ्रेंज दिस प्रिति चौधरी एंड यू आर वाचेंग आल नॉलेज गिवर फ्रेंज आ गया है वेलेंटाइन और आज हम आपकी हेल्प करने वाले हैं संबन स्पेशल को वेलेंटाइन विश करने में लेकर आ हैं कुछ ऐसे कॉमन वर्ड्स, कुछ ऐसे कॉमन सेंटेंस जो आपकी बहुत हेल्प करने वाले हैं वेलेंटाइन विश करने में तो स्टार्ट करते हैं अगर आप बोलना चाहते हैं मैं हमेशा से चाहती थी आप यहाँ पे चाहती थी या चाहता था दोनों फिट कर सकते हैं मैं हमेशा से चाहती थी कि मेरा कोई ध्यान रखने वाला हो मैं हमेशा से चाहती थी कोई मेरे लिए हमेशा रहे मैं हमेशा से चाहती थी कोई जो सच्चा हो मैं हमेशा से चाहती थी कोई तुम जैसा हो तो आप इसको इंग्रिश में बोल सकते हैं और अगर आप बोलना चाहते हैं एक प्यार भरा दिन रोमांस भरा सब्ता प्यार भरा महीना और साल जो खुशी और खुशाल यादों से भरा हो मैं अपनी पूरी जिन्दगी तुम्हारे साथ बिताना चाहती हूं Then you can say it in English A day filled with kisses A week filled with romance A month filled with love A year filled with bliss And a lifetime filled with happy memories I want to spend the rest of my life with you Happy Valentine's Day और अगर आप बोलना चाहते हैं मेरा प्यार आपके लिए समूद्र जितना गहरा और आस्मान जितना उंचा है Then you can say it in English Darling, my love for you is as deep as the sea And as high as the sky Happy Valentine's Day और अगर आप किसी के दिल और दिमाग पर क्लिक करना चाहते हैं तो आप कुछ इस तरह से भी बोल सकते हैं जब मैं आपकी तरफ देखती हूं मैं आपकी अंदूरूनी और बाहरी खूपसूरती को देखकर दंग रह जाती हूं Then you can say it in English When I look at you, I am amazed by your beauty Both on the outside and the inside Happy Valentine's Day अगर आप काफी टाइम से किसी को पसंद करते हैं तो ये बहुत अच्छा मौका है अपने दिल की बात कहने का जिसमें हम आपकी help करेंगे आप कुछ इस तरह से बोल सकते हैं मुझे अब भी वहपन याद है जब हमारी नजरे पहली बार मिली थी मेरे पेट में तित्रिया उट रही थी और तब से मेरा दिल तुम्हारे साथ रहना चाहता है हमेशा के लिए मेरे हो जाओ Then you can say it in English I still remember the moment when our eyes meet for the first time I felt butterflies in my stomach and since then my heart longs to be with you always be mine forever अगर आप किसी के importance को अपनी life में समझाना चाहते हैं तो आप कुछ इस तरह से बोल सकते हैं तुम्हारे विना में कुछ इस तरह हूँ जैसे सूरज के बिना दिन चान के बिना रात और अर्थ के बिना जीवन Then you can say it in English A day without you Is a day without a sun A night without a moon A life without a meaning अगर आपके जीवन में कोई सबसे खास है कोई आपकी लाइफ में बहुत importance रखता है या सबसे जादा importance रखता है तो आप कुछ इस तरह से वैलेंटाइन विश कर सकते हैं मेरे जीवन के सबसे खास व्यक्ति को Happy Valentine's Day आप मेरा प्यार हो मेरा दिल हो और मेरी खुशी हो You can say it in English just like this Happy Valentine's Day to the most special person in my life You are my love, my heart and my joy You can say just like this Friends, अगर आपको इस वीडियो पसंद आई है तो लाइक करके आप हमें बता सकते हैं और अगर आपका कोई question या suggestion हो तो प्लीज कॉमेंट करना ना भूलें Thank you